देखो, ये बनाने के लिए ना बहुत सारे वीडियो बन सकते हैं, ठीक है। मैं आई एम मेकिंग जस्ट जस्ट फॉर अ फन। हाँ, मेरी गलतियों से या मेरी अच्छाइयों से अगर किसी को नसीहत मिलती है तो उसके लिए बनते हैं, ठीक है। अब मैं मरीन इंजीनियर, आई डोंट नो जो मीडिया की जो भी चीज़ें हैं यार, मेरे को नहीं मतलब। आपको अच्छा लगे लाइक करो, अच्छा नहीं लगे तो डिसलाइक करो, बट मेरे को दोनों चीज करो, लाइक या डिसलाइक करो। आई वॉन्ट दैट, सो दैट विल इम्प्रूव मी। इफ डिसलाइक, इट विल इम्प्रूव मी टू मेक इट गुड वीडियोस, गुड कॉन्टेंट्स। इम्प्रूव किया तो नहीं मालूम। मेरे को चाहिए कि मतलब 50 से ज़्यादा 60 ना, हाँ, डिसलाइक मिले तो कीप इट में इम्प्रूव, राइट। ठीक है। I'm a marine engineer, as I said you before in the starting of the video, and I'm here to do my chief engineer exams. UK में, और it's not so easy. People look like, people say यार EQ में चले जाओ भाई, जब पास हो जाओगे और सब कुछ ऐसे हो जाए, यार ऐसा नहीं होता। यहाँ पे आई एम पुटिंग माई 14 hours and still I'm feeling like यार पढ़ाई में कमी हो गई। हम्म तो अपनी मेहनत पूरी दो, देखते हैं। अल्टीमेटली रिजल्ट तो वही डिसाइड करता है ना, कौन? SQA। सो ये चाहिए किस्मत, और ये भी चाहिए किस्मत, ठीक है। सो लेट्स सी कहाँ तक कौन लेके जाता है। आई डू नॉट फॉर अ लाइफ लॉन्ग while making a video. This is the time when I'm making my video, so किसी को तो कुछ मिलेगा भाई, नहीं मिलेगा तो नहीं मिलेगा, क्या कर सकते हैं, ठीक है। बर्गी बिल्ला, thank you very much. It's me and you. Love you. Take care.